हेलो गाइस, जैसे कि हम चलते हैं घूमने, देख सकते हो आप हिडन वाटर। और गर्मी का टाइम था, पीछे पीछे 4 बाइक थी हमारे साथ, पूरी फैमिली वाले। और हम आ गए यहाँ पे सीधा हिडन वाटर में। देखो कितना अच्छा व्यू है यहाँ पे। और हमने थोड़ा एंजॉय करा। और भाई ने मारी है डुबकी, ये मार दी डुबकी। भाई दिखा पानी कितना गहराई है। तो चलो मैं भी चल दिया पानी के अंदर। तो मैं भी चलते चलते मजे लिया थोड़ा पानी के। देखो देख सकते हो आप, ये कितना अच्छा हो रहा है गर्मी के टाइम में। और मेरे भाई 2 भाई बनने मगरमच्छ बच्चे। और ये रेंगते हुए पानी के अंदर, इनकी रेस लगती हुई देख सकते हो एकदम पानी के अंदर कौन सबसे पहले आगे पहुंचेगा। और पानी देखो कितना अच्छा हो रहा है, एक व्यू एकदम पानी नीला सा, एकदम बेहतरीन एकदम पानी। और ये देखो एक दूसरे की रेस लगाते हुए कौन पहले आगे पहुंचेगा।